डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा हाफजा, राबिया, जफ़र, वल्द, जुल्फ़कार, अली, ज़फ़रुल्लाह। यस यस, आ रहे बेटा, आ रहे, शाबाश। जी मुझे आप अपनी बुक दे दें। होमवर्क का टेस्ट है बेटा आपका भी। अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है बेटा हमने। आप हमें ये बता दें कि कंप्यूटर किसने इन्वेंट किया और कब? 1820 में। शाबाश, वेरी गुड। आ जाएगी सामने। यस बेटा, ये होमवर्क है, हम इससे रीसेट करते हैं। आप बिल्कुल रिलैक्स होकर टाइप करें। यस जी। वेरी गुड बेटा, शाबाश। लेकिन 40 पे अभी हम स्कोर नहीं लगा सकते। अगर आपका 40 से अबव होता, 41 होता, तो फिर हम इसको 20 नंबर देते। तो 40 से अबव जा रही थी मेरी अच्छी खासी। हाँ, लेकिन एक ट्राई आप और कर सकती हैं। आप ऐसा करें, वीडियो हमारी चल ही रही है, आप एक दफ़ा सिर्फ अपने नॉर्मल में लिखेंगे। फाइनली जो स्कोर आएगा वही हम टाइप करेंगे। बिल्कुल रिलैक्स हो गए। 48। शाबाश शाबाश। आप बेटा, मुझे लगता है इससे भी ज़्यादा तेज़ लिखती हैं। यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक ज़्यादा हो रही हैं आपसे, आप कंफ्यूज हो गई हैं। लेकिन अगर आप बिल्कुल रिलैक्स होकर लिखती तो मेरा ख्याल था कि ये 48 से भी अबव होती, क्योंकि आप बहुत अच्छा लिख रही हैं। बाज़ लफ्ज़ तो आपने बड़े तेज़ी से गुजर रहे थे, मैंने नोट किया। अच्छा जी, 13 मिस्टेक्स इसमें हुई हैं। 40 मिनट में आपने बोर्ड कंप्लीट कर दिया है और 91.9 आपकी एक्यूरेंसी रही है। वेरी गुड जी, शाबाश। लेकिन फिर भी ये स्कोर 50 से कम ही रहा है। तो हमेशा की तरह आपके इस दफ़ा भी 20 ही नंबर आए हैं 25 में से। 25 नहीं बढ़े, लेकिन ये हो सकते हैं। ठीक है जी, थैंक यू जी।